हम तूफान, तूफान रोके तो हम आग का दरिया। ये शपथ है बाजीराव बल्लाड़ की। हर हर महादेव। करेंगे, लेकिन कर कौन पाएगा जिसकी भुजाओं में ताकत हो। शिखंडी और हिजड़ी इस लड़ाई को नहीं लड़ सकते। वो लोग नहीं लड़ सकते। लड़ने का जज्बा जिनके अंदर हो वे लोग लड़ पाएंगे। आज आपको मेरी आवाज के साथ आवाज बुलानी पड़ेगी। आज आपको कहना पड़ेगा, दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। मुहैया करा दे। हम पूरी व्यवस्था कर देंगे, लेकिन ये नहीं हो सकता है कि भारत के अंदर रह करके पर्व और त्योहार के नाम पर इस देश की संविधान की व्यवस्था को, देश के संवैधानिक व्यवस्था को कोई चुनौती देने का कार्य करेगा तो चेतावनी हमें स्वीकार्य नहीं है। हम उसका जवाब उसी भाषा में, और उसका जवाब जिस भाषा में वो जानेगा, जिस भाषा में वह उस सीखना चाहता हो, जिस भाषा में वह अच्छी तरह समझ सकता हो, उस भाषा में उस जवाब को हम देना जानते हैं। और अगर प्रशासन ही चाहता है तो फिर तैयारी कर लें। मुट्ठी बंद करके पूरी ताकत दिखाओ साहब। जय
लीडर जो रहते भारत देश में है, खाते भारत देश की अब बजाते पाकिस्तान के देशद्रोहियों को जूते मार के भारत देश से निकाल देना